चित्ता कुत्ता देख तेरा पकड़े सी मैं कबूतर दिखेंदा लुकई बदाई में कौन छुआ साथ में ना बे के कबूतर ही पकड़े काल किए पकड़ी से तेरी तू कुत्ता है तू कुत्ता है क्या लिखे तो बता के मैं बता दे सर YouTube चैनल सुपर लोग 555 आज ने सर YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब ते घनी निशान दबाओ वाली ना मजेदार स्टार माशाल्लाह आज रे सर है ना मुर्गे ना खैर क्या नहीं कुत्ते ना फटा करने पे इधर एक बुली डॉग है तेरा बुली डॉग है ना इधर एक बुली डॉग है एक कुत्ता खड़े उन्हें ना फटा करे फटे वाली मैच फिक्स करने पे वाली फटा करे सो क्या ना ठीक है मसला क्या नहीं चुप कर हैं मसला क्या नहीं कुत्ता तेरा बैठे ना आज तू फटा करने साड बड़े बुली डॉग को गेंद आना पे खैर उन्हें नाल चेक करने हैं कि वो बुली डॉग की मैच फिक्स कर सकते हैं उनकी सेहत है या क्या नहीं मैंने वो गिरन गया वो देखा हूँ आंदा पे वो आंदा पे वो रस्सी छोड़ दे यार उनकी रस्सी खोल गया अपनी दे आंदा पे हूँ खैर कुत्ते का मैच जरा फिक्स करने पे है हैवी बुली डॉग नाले पता नहीं कामयाब थी सी क्या थी चेक करो हाँ मेरे देख कुत्ता लूसी है यार छोड़ नहीं सकता वही कुत्ता सही है चबाला मैं मैच फिक्स कर के देख सही इंशाल्लाह जरूर जीती लूसी कुत्ता यार नहीं बस चबाला सही है कुत्ता तो पता क्या नहीं ना कुत्ता सही है फुल टायर कुत्ता देख काहे मनी को पटेजियाल क्या ना ये मेरा वही चित्ता कुत्ता है देख फुल प्यारा कुत्ता है यार वही पटे ना रेडी फुल टायर नस्ली कुत्ता है यार वो दौड़ ली बदे यार उन्हें फायदा बदे चेक करो वो बंदे ना सारा मैच फिक्स ठीक है खैर वो कुत्ता नहीं देखना ना पे पता नहीं क्यों देखना चाहते मेरे कुत्ते को नजर मार दे सो यार कुत्ते को नजर लगती होंगी यार कुत्ता मैं दिखेंदा ना लड़े सो हूँ जाड़े कुत्ते को दिखे सो मैं सारा कुत्ता लूसी है यार ये क्या नहीं सारा कुत्ता तो लूसी तो नहीं हुआ क्या ना सारा हैवी बुलेट हो गया लड़े सो ही किला नहीं पा हूँ जाड़े दिखे सो इंदी भैया तू अदब काम यार वो हाँ दिखेंदा पे नहीं दिखेंदा यार मैच फिक्स करा यार तू सुता पे यार टूल यार है वाली गाल उठी यार ना तंग उठी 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 यार देख ना तंग कर उठी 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 यार मैच फिक्स नहीं कराना यार तू आप डर नहीं मेरी ख्याल है मेरा डरा बड़ा देगी याद आप है कि मैच फिक्स नहीं करना यार ए ना कुत्ता लूसी थोड़ा टाइप दा लूसी क्या नहीं ए बुल्टी यार ना ये मेरे को आके के मेरा कुत्ता बुल्टी यार है हिंदी कली मेरी गाय लूसी क्या नहीं मैं लूसियां कोई बड़ा तू लूसी होते हैं हम चुप कर उठी जो उन कुत्ते को सडूं बुखार है देखो उन्हें तो बुखार आ ही गई यार जो उठी ना तंग कर उठी उठी ना तंग कर उठी देख यार आंकड़े आते मैं नहीं करे फेस करना और मेरा ओ तेरी खैर चुप कर जोल पिया मेरे नाल जोल पिया हां बुल्टियर कुत्ता मैंने राजी थी कि उन्हें वास्ते ये कुत्ते ने मैच फेस करने वास्ते दादी पक्का राजी है ना तेरे मेरी गार सुन एक मिनट हां 10 एक तो तू कुत्ता एक जरा तक वो कुत्ता है क्या था मैं क्या था कुत्ती मैं कुत्ता नहीं मैं तू कुत्ता है कुत्ते हट कुत्ते हट कुत्ता तेरी तू कुत्ता है एक भी ऐसा सब्सक्राइबर बाद वैसी ठीक है ये जवान से मेरे को कुत्ता था बे खुद कुत्ता है खुद तू मैंने पंगे ना कहन पिया तू मैं था तू मैंने पंगे ना कहन पे तो कुत्ता बार बार तू कुत्ती है कुत्ता कौन है कुत्ता को तेरा कुत्ता है ना भैया तेरा कुत्ता है ना सच्चे तेरा कुत्ता है ना जरा विलेज लोग सारा चेक करो ये कल पानी ले आई जमीन कुत्ता इन जगह ते पानी ले कल ते बरल एक घर के घर बढ़दा पे चेक करो ते आते बखा दे के मैं अपनी वीडियो नहीं बढ़वे नाल फिलहाल रोज ते गए पिया आधे पता नहीं क्या आधा पिया दे कट्टो पता नहीं क्या ले खड़ाए थे खैर सन और भी लोग वाली मतलब जरा फटा है ना डर गया थे मेरा कुत्ता थोड़ा जिहा वो कुत्ते कुट्टे सी ना तो नहीं खा सके साकड़ी खंड से वीडियो ना आए पे होंदी इंदी वजह तू हो गए पिया वो आया खड़े और ते आए वो चेक करो आंब दे विच चेक करो ये आंब दे विच ये आंदा पे सामने ओ आए और ते आ हां और ते आ दिमाग खराब ना कर चुप कर दे होते सामने आंदा पे देखो और क्या पानी का कलर चेक कर भाई केरा पानी ये चलने दीदी पानी ओ हुई ये तो अखी ने कलर दसिया पे
अखी दा कलर कहंदे कोकोरे अखी होंदे ओ कलर थिया पे चेक करो वाह हट कल जमीन को पानी ला सर पानी दा कलर चेक कर तुसा ये गल करने से लाया पानी 3G की मारा लगा है। अच्छा जमीन तुम्हारी पता मैं हुए ये यार एक कलमा शलमा ये करवाया से आप गुना तो एक पानी ले से हादर यहाँ यार पथरी लगी कूड़ न मार पथरी लगी है यार पथरी लगी है चोट पथरी लगी है क्या की रे कूड़ न मार मेरे ख्याल में पतंग शतंग बड़ना पिया से ना पतंग बड़े ना नहीं के जरा बाल है पतंग बड़े ना नहीं हैं 14 साल है पतंग छोड़ दी 14 साल कूड़ न मार देखो काल तक मेरे टाइम पतंग तूड़े नाखना में हाँ इधर है ना काल कबूतर पकड़े सी मैं कबूतर लिखेंदा लुकई बताई मैं कौन छुआ साथ वेंदा पे के कबूतर नहीं पकड़े काल किया पकड़ी सी करता कर किया पकड़ी तुम्हें कबूतरी बाज मेरे लिए कबूतर खास भी थे मैं नहीं देखी मैं कोई कबूतरी बाज हां ओ भी आए मेरे के कबूतर ठीक नहीं ओ देख दे होंदा कि मैं कबूतर में कोई सा चलो अल्लाह माफ करे तेरे लिए कबूतर कहने आ गई मैं कि कबूतर एक पता अच्छा तेको क्या पता कबूतर किए पकड़े मैं कोई ऐसा एड सा कबूतर पकड़ा कि मैं लोग के पकड़ा कि मैं पानी ते पकड़ाई पानी रखते पकड़ाई हां पानी रखते पकड़ी वो पानी पिया घर है अच्छा पानी पिया तो वल्ला है अच्छा ले जो है वाल में कपड़ा नहीं होना हां कपड़ा में उल्टे साड़ी थे पानी दे बिना बैठाई हां ओए क्या बेच पानी बताई ओए पेड़ तक पाती बताई कड़ी पे बताई वो नंबर वाली उसी हैं अकेले की दीवाल कबूतर कितना की दई वो कबूतर पे हाली पे हां वो तो कहीं ना लिखा है नंबर लिखे हैं अच्छा वो एक चो हमें फोन मरसो अगले भी लोग फोन मरसो को ठीक है ये वीडियो बेच फोन मरसो यार हमारी बीते छोड़ कोई नहीं क्या कबूतर छोर को दिखने वाली वाला वो घेंगे सु बाद अगले वीडियो के बाद वाला देसी सही हां क्यों ना थी जी उधर कुछ चाहते साकुड़े कामे ऐसा को मल नंबर शंबर देखते ना फोन शोन करे सो बंदे को यार मैं को डाल के दे छुआ न दे छुआ बेमान थी मैंने वाल क्यों कहना थी देसी पक्की गाल कन 3-4000 रुपए है कबूतर अच्छा गाल तई ने के अब तक पूरे ऐसा अच्छे 3-4000 रुपए दा पर वो चारी दई कोई धेंग मथे लगे ओए तेरे लिए मार बने आता वाल चलो बस सवेरे उन को वाल घिनसो वाल थे कर वाल वीडियो घिनसो हां वीडियो दिखे सो कर दिता था ए रे सी कंफर्म में एक कुत्ता यार ने था अरे बता से यार छोड़े आज छोड़े ना पे कितने दिन बाद दीदी अली ने लड़ाई थी बना ली थी यार मैंने लड़ाई थी बना ली है मैंने लड़ाई करने दे आओ चल सही कुछ आटा इतना जरा वाइट कुत्ता है ना ना फटा करे फिक्स करना प्यासे कह रहे और हैं कुत्ती ना लगा ली उन्हें ना दे ए रे हिंदे ना दे बड़ा फटा फिक्स करने इन्हें ना फटा फिक्स थी क्यों करना थी कूड़ तो ना मार ठीक है सी अच्छा करने पे आई थिंक भी लोग दैन सारी वीडियो अच्छी लगे सारे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर कर दे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो अल्लाह हाफिज